पहले तो मैं परासिया में जो घटना हुई है उसके लिए हमारा पूरा औषधि विक्रेता परिवार दुखी है और उनके परिवारों के लिए पूरी संवेदना व्यक्त करता है और हमारा पूरा जिला औषधि विक्रेता परिवार इन पीड़ित परिवारों के साथ खड़ा हुआ है। जैसा कि आप सभी को पता है कि हम लोग निर्माता नहीं हैं, विक्रेता हैं। छोटी मोटी कमियां हो सकती है हम में, लेकिन हम ऐसा किसी का बुरा चाहते नहीं हैं। तो हम शासन प्रशासन से के जो भी दिशा निर्देश आ रहे हैं उसका पूरा परिपालन कर रहे हैं, उसके हिसाब से ही काम कर रहे हैं। तो हम मुख्यमंत्री जी से, उप मुख्यमंत्री जी से मिलने आए थे, उनसे निवेदन किया कि भाई हमारे केमिस्ट साथी शासन प्रशासन सरकार का सहयोग कर रहा है तो हमारे साथ भी वैसा ही व्यवहार किया जाए। चूँकि हम, जैसा कि मैंने पहले भी कहा आपको, कि हम निर्माता नहीं हैं, विक्रेता हैं। तो विक्रेता जिनकी गलती है, कंपनी की गलती है या वहाँ पर क्वालिटी कंट्रोल की गलती है, लैब की गलती है, उन पर कार्रवाई की जाना चाहिए। लेकिन हम लोगों पर जो कि भैया हम दवाइयाँ बेच रहे हैं, एक सेवा भाव से काम करते हैं, तो हम पर थोड़ी सी रियायत दी जाए। हम बिल्कुल पूरा सहयोग कर रहे हैं, शासन प्रशासन का सहयोग कर रहे हैं। तो यही हम मांग लेकर आए थे। क्या बोला उन्होंने, क्या सावधानी बरतने को बोला है? उन्होंने आश्वासन दिया है। उन्होंने कहा है कि जो कफ सिरप है, कोल्ड सिरप है, उन पे जिस पे लेबलिंग नहीं है कि 4 साल 5 साल के नीचे के बच्चों को दिया जाए, उन्हें नहीं देना है। हमारा पूरा केमिस्ट परिवार ये पूरा कोशिश कर रहा है कि बगैर पर्ची के हम दवाइयाँ वैसे भी नहीं देते हैं और अभी जो स्थिति निर्मित हुई है तो इसमें हम बगैर पर्ची की दवाई किसी को नहीं दे रहे हैं। साथ में जो प्रिकॉशन शासन प्रशासन के निर्देश आ रहे हैं उसका पूरा परिपालन कर रहे हैं। पिछले दिनों से क्या दबाव बना हुआ है आप लोगों के ऊपर, क्या जांचें हो रही है? पिछले दिनों से दबाव यही बना हुआ है कि क्रय विक्रय का जो हमारे वो है उसका हम हिसाब दे रहे हैं। जो अभी हमारे अधिकारी हमारे लिए जांच के लिए आ रहे हैं, हमारा पूरा केमिस्ट परिवार उनका सहयोग कर रहा है। भैया एक सवाल ये था, कोल्ड ड्रिंक के अलावा 2 सिरप और बैन हुए हैं, एक रेसिपी फ्रेश और रिलीफ करके। जी, छिंदवाड़ा में कितनी सेल है? प्रशासन कह रहा है कि छिंदवाड़ा में ज़्यादा सेल नहीं है इन दोनों। छिंदवाड़ा में एक्चुअलिटी क्या है आप लोगों के साथ? छिंदवाड़ा में ज़्यादा सेल नहीं है, उनकी बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में सेल नहीं है और चूँकि बहुत ज़्यादा पर्चे भी नहीं है कफ एंड कोल्ड के उस सिरप को। ब्रांडेड यहाँ पर यूज़ होता है, जैसे कि बड़ी बड़ी ब्रांडों के जो है तो डॉक्टर्स वही प्रिस्क्राइब करते हैं और अब हमारा केमिस्ट परिवार भी वही देता है उसमें। तो ये जो कंपनियाँ हैं जिनके सैंपल फेल हुए, उनकी दवाइयाँ बहुत ज़्यादा छिंदवाड़ा में सेल नहीं हैं।